जैसे ही मैं अपने दोस्त के पास जाती हूँ एक लड़का आ जाता है। धोखेबाज मेरी दोस्त के साथ रहेगा, तुम्हें तो छोड़ूंगी नहीं कुत्ता। तभी मैं उन दोनों का पीछा करते हुए एक रेस्टोरेंट में पहुंच जाती हूँ। मेरी दोस्त और वो लड़का एक ही टेबल पर बैठे थे, हंस रहे थे, बातों में खोए हुए थे। मैं चुपचाप एक कोने से उन्हें देख रही थी। तभी अचानक उस लड़के का एक और दोस्त वहाँ आ जाता है। वो झुककर कुछ फुसफुसाता है, तुम दोनों को यहाँ से अभी निकलना होगा। मेरी दोस्त जल्दी में उठती है और वहाँ से चली जाती है। उसके जाते ही वो लड़का और उसका दोस्त मंद मंद मुस्कुराने लगते हैं। फिर दोनों मेरी दोस्त का मजाक उड़ाने लगते हैं, उसकी चाल, उसका पहनावा और उसकी बातें। मैं हैरान रह जाती हूँ। जिन्हें वो दोस्त समझती थी वो उसके पीठ पीछे उसका मजाक बना रहे थे। मेरा खून खौल उठता है।